एक मधुमक्खी के हाथ पैर उखाड़ दिए जाते हैं अगर वो नशा कर लेती है। दरअसल कभी कभी मधुमक्खी खराब किस्मत के चलते गलती से एक ऐसे फूल को चुन लेती है जिसका नेक्टर फर्मेंटेड होता है, यानी कि वो अल्कोहल वाला नेक्टर चूस जाती है। फिर जैसे इंसान शराब के नशे में झूमता है, ठीक वैसे ही मधुमक्खी भी झूमने लगती है और गिरते पड़ते अगर नशे की हालत में वो किसी तरह छत्ते तक पहुंच जाती है तो ऐसे में उसे बाहर ही रोक लिया जाता है, जहां सिक्योरिटी गार्ड इस गुस्ताखी के बदले नशेड़ी मधुमक्खी के हाथ पैर काट कर अलग कर देते हैं और फिर उसे मरने के लिए छोड़ देते हैं ताकि बाकी 20 देख सके कि नशेड़ियों का यही अंजाम होता है।